माशाल्लाह बहुत प्यारा कलर आया है। अल्लाह करे जायका भी इसका इसी तरह हो जिस तरह इसका कलर है। उम्मीद है कि बहुत मज़े के बने होंगे। सब्जियां आपके सामने मिक्स कर ली हैं, टमाटो केचप भी डाल लिया, सब कुछ डाल लिया। अब इसमें चीनी 1 चम्मच जाएगी। ये देखें तैयार हो गया, बहुत मज़े का बना है, बहुत अच्छा बना है। चावल भी देखो कितने प्यारे खिले खिले बने हैं, तो ज़रूर एंड तक देखना। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने लगी हूँ मंचूरियन राइस। ये मेरे पास 300-350 ग्राम है चावल, और ये हैं नमक आधा चम्मच, ये चीज़ें हैं, और 1 चाय का चम्मच ये लहसुन अदरक है, ये जाएंगे इसमें। सिरका 1 चम्मच, ये चिली सॉस, हाफ अंडा डालूंगी मैं, पूरा नहीं डालूंगी। 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर है। मैंने ना हाथ धो के आई, ये देखो मिक्स करने लगी। कॉर्नफ्लोर ना मुझे कम लग रहा है, तो इसलिए मैंने ना बस और डाल दिया। ये अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया। अब इसको ना मैं 10-15 मिनट रखूँगी, फिर इसको मैं आगे फ्राई कर लूँ। मैंने रखा चावलों के लिए, आधा किलो चावल है मेरे पास, ये मैं डालने लगी। ये मैंने चावल ना बॉईल करने हैं। नमक डाल दिया मैंने 1 चाय वाला चम्मच, और 1 चम्मच मैंने घी डाल दिया। मैंने ना ऊपर से पानी नहीं उतारना, इसी तरह मैंने पका लेने हैं। कर ले दूँगी, आहिस्ता पकेंगे और फिर मैं उतार लूँगी। दम बाद में ही लगाना है। दूसरा चूल्हा निकाल लिया, अब फ्राई पैन रख लिया मैंने ऊपर, इसमें घी डालने लगी। 2 चम्मच मैं डाल लूँगी। गर्म हो चुका, अब इसमें मैंने चिकन डाल देना। ये आपस में चिपके ना। 1 मिनट मैंने ना इस साइड से ना पकाना है, इस तरह का कलर आ गया। इस साइड चेंज कर देंगे, सारा दूसरी तरफ से पकाएंगे। फ्राई हो गए, अब इसको मैं उतारने लगूँगी। मैंने और डाल लिया है ये चावलों के लिए। मैंने ना कलर डालना है, एक थोड़ा सा बिल्कुल अंडा मैंने फ्राई कर लिया। अब इसको निकाल के इसी घी में मैंने ना सब्जियां फ्राई कर लेंगे। वेजिटेबल कुछ बना रखी हैं, ये गोभी है, ये गाजर है, ये शिमला मिर्च है, इसको फ्राई कर लूँगी। सारी सब्जियां मैंने इसको फ्राई करनी है। 2-3 मिनट, ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना, इसका कलर चेंज हो जाता है। लेकिन मैंने गोश्त भी थोड़ा सा डालना था, मेरे पास गोश्त था, ये मैंने ना चावलों में डालना था। इसको भी मैंने ना मैरिनेट करके रख दिया। इसको थोड़ा सा पकाएंगे। बस इसको मैंने ना थोड़ा सा फ्राई करके ना हल्का सा ये गल जाए, थोड़ा सा मैं इसके ऊपर ढक्कन दे दूँगी, ये गलना। फिर बाद में सब्जियां मिक्स करेंगे, बाकी सॉस जो करनी है इसके अंदर फिर करेंगे, फिर चावलों में मिक्स करेंगे। थोड़ा सा जीरा ऑयल डाला है और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया आधा चम्मच। इसको मैंने हल्का सा फ्राई करना है और बाद में मिक्स कर दें। और ये मैंने गोश्त फ्राई किया, गोश्त डाल 1 चम्मच मैंने चिली सॉस डाली है, और 1 चम्मच ही मैंने सोया सॉस डाल दी है। 1 चम्मच सिरका, 1 चम्मच चिली सॉस, ये थोड़ी कम पड़ी है। फ्राई इसका पानी बस बेशक हो जाए, चिली सॉस सोया सॉस सिरके का, फिर इसको रखिए।
अब इसमें मैंने चावल डालने हैं और डालने लगे हूँ। हाँ, क्योंकि इसमें भी डाला हुआ, चावलों में भी है, कहीं ज़्यादा ना होने। ये 1/2 चम्मच की मिर्च, चावल डालने हैं। चावल आपको मैंने बता दिया था पहले। आधा किलो चावल थे हुए हैं, ये देखें, कोई इसमें कनी नहीं है। बस इसको फिर भी मैंने ना 2-4 मिनट दम पे रख देना है, जायका जो है सारा इसमें मिक्स हो जाए और जायका अच्छा आए और मज़े के लगे। डाल दिया, सब्जियाँ डालने लगे। ये मेरे पास है, ये देखिए मैंने ना इसकी सब्जियाँ फ्राई कर रही हूँ। हल्का सा बस होते ही करना, ज़्यादा नहीं इसको फ्राई करना, क्योंकि इसके कलर उड़ जाते हैं, कच्चे कलर होते हैं। कच्चे कलर आ गए आजकल। ये गोभी डालने लगे थोड़ी सी। हाफ चम्मच नमक, काली मिर्च, सोया सॉस डाल दी है, ये चिली सॉस है, ये सिरका है। चिकन के मैंने ना पानी में भिगो के रखी थी। वो डालो। केचप है मेरे पास आधी प्याली, ये छोटी प्याली है, 1/2 टीस्पून। चिली फ्लेक्स तो मिक्स करेंगे। 1 चम्मच चीनी और डालने लगे। जो इसको गाढ़ा करेगा, थोड़ा सा ग्रेवी सी बनाएगा इसकी। अब इसको उबाला आएगा, फिर इसमें चिकन डाल दें। इसको मैंने ना कॉर्नफ्लोर डाल के पका लिया। अब इसमें गोश्त डालने लगे। बस ये देखिए मैंने बना लिया। चावल राइस भी बन गया।